देखो वो अपन को देख रहा है या स्वाद लेके बढ़िया टेस्ट है यात्रियों के लिए एक आवश्यक सूचना। सभी यात्रियों से निवेदन है कि कोई भी इस्तेमाल की गई वस्तु नजदीकी कूड़ेदान में ही डालें और बैग को साफ सुथरा रखने में श्राइन बोर्ड का सहयोग करें। कोई भी वस्तु खुले में या पहाड़ी पर ना फेंके। जय माता दी। तू मत खेल ले। जय माता दी। यात्रियों के लिए एक आवश्यक सूचना। करें तथा खुले में शौच न करें। माता जी का स्थान है, इसे स्वच्छ रखने में सहायता करें। श्राइन बोर्ड आपकी सुविधा तथा सहायता सदैव तत्पर है। जय माता दी। जय माता दी। यात्रियों के लिए एक आवश्यक सूचना। घोड़ा पिट्ठू पालकी लेने से पहले नियमित रेट का पता करें और यात्रा के बाद नियमित राशि का ही भुगतान करें। जय माता दी। जय माता दी। यात्रियों के लिए एक आवश्यक सूचना।